आराम कितना लगा? Amau arom se tinha nya foi nya dada to que tinha nya dinos dinos tinha lok tinha L4 L5 S1 की गादी वरच रखली आणि MP म्हणून आलेले MP खरगोंदोळ आहे खरगोंदोळ बलवाडी गाव म्हणून आहे तिथून आलेले सकाळचे 4:30 निघालेले आणि ॲक्च्युअली त्यांची परमिशन घेतली व्हिडिओ काढताना की बुवा मी लेडीजचा व्हिडिओ काढतोय म्हणून हो मी रुको शाबाश यस मम्मी सो जाओ ऑन द टेबल थोड़ा देर सो जाओ ऑन दो nya se dada to que हाथ में चलो हाथ में पॉकेट वगैरह नहीं पास नहीं चमके नहीं कुछ लोग बुढ़े उसको कहीं नहीं नहीं हाँ L4 L5 S1 ची गाडी वरच रखली त्यामुळे कमरेला त्रास होता साईडला त्रास झालेला आहे L5 हा पूर्ण पायाचा त्रास आवाज आला हो गया ठीक हो गया मुझे ओके हाँ वेपन सीधा शाबाश ओके मम्मी वेपन सीधा Inisa sebagai itu pilih saya Inisa cuma. ट्रीटमेंट करके बोलो मत हो जाएगा सर क्या ये कहना है कि इधर से इधर क्यों कर रहे हैं वो दोनों साइड दोनों साइड से वो दोनों साइड सेट करना पड़ता मम्मी एक ही जगह से नहीं दीवार एक साइड से बनती है दो साइड से बनती है नहीं तो गिर जाएंगी दीवार मम्मी वेपन सीधा शाबाश टूटा दुखाई सब दुखाई गई दुखाई बाहर निकलते हैं ना वो आई पाओ ढीला छोड़ो ढीला छोड़ो शाबाश एक मिनिट काय मग काय मग काय शाबाश व्हेरी गुड शाबाश
होता थँक्यू. सोनी का है, सीधा सोनी का है. शाबाश. सब टूट गए. तू नाही खिरे. सब टूट गए. थैंक यू. एक मिनट. ओके. मुझे कैसा लग रहा है? ठीक लगेगी? सबको इन नशे तोड़ते हैं। कैसा लग रहा है? हाय, कैसा लग रहा है? ठीक से. ठीक से लग रहा है. ठीक लगता है. अयो अयो. थँक यू. थँक यू. देवसाखीचे हात दाडा दुसरे. हो. कान तुटता म्हणून हसताय. थँक्यू. चॅनलला लाईक करा, सबस्क्राईब करा. डॉक्टर देवेंद्र भालेराव, भुसावळ, महाराष्ट्र, इंडिया.